हाय फ्रेंड्स, आज के क्लास में हम लोग देखेंगे एक डिपार्टमेंट ऑफ हेमेटोलॉजी का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है ब्लड ग्रुपिंग। तो आज के क्लास में हम लोग देखेंगे कि ब्लड ग्रुप क्या होता है और ब्लड ग्रुप कितने टाइप्स के होते हैं। देखिए, प्रिंसिपल ऑफ द ब्लड ग्रुप यानी ब्लड ग्रुप का जो प्रिंसिपल होता है वह एबीओ सिस्टम के अंतर्गत ब्लड ग्रुप को 4 भागों में बांटा गया है। पहला जो है वह ब्लड ग्रुप ए, दूसरा जो है वह ब्लड ग्रुप बी, तीसरा जो है ब्लड ग्रुप ए बी एंड लास्ट जो है वह ब्लड ग्रुप ओ है। बेस्ड ऑन द प्रेजेंस और अब्सेंस ऑफ एंटीजन यानी कि एंटीजन के प्रेजेंस और अब्सेंस के आधार पर ब्लड ग्रुप को 4 भागों में बांटा गया है। तो अब हम लोग देखेंगे कि ब्लड ग्रुप कैसे किया जाता है। देखिए, ब्लड ग्रुप करने के लिए कौन से रिक्वायरमेंट की जरूरत पड़ेगा, यानी कि रिक्वायरमेंट ऑफ द ब्लड ग्रुप टेस्ट। देखिए, जो ब्लड ग्रुप करने के लिए जो सबसे पहला जो रिक्वायरमेंट है वह पेशेंट का होल ब्लड, यानी जो ब्लड ग्रुप होता है वह होल ब्लड से किया जाता है। उसके बाद से जो अगला रिक्वायरमेंट है वह ब्लड ग्रुप एंटीसीरा, जैसे कि एंटी ए, एंटी बी, एंटी डी। उसके बाद से जो अगला रिक्वायरमेंट है वह प्लेट, जिस पर हम ब्लड ग्रुप टेस्ट परफॉर्म करेंगे। उसके बाद से जो अगला रिक्वायरमेंट है वह है एप्लीकेटर स्टिक, जिसकी सहायता से हम एंटीजन और एंटीबॉडीज को मिक्स करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ब्लड ग्रुप करने के लिए 3 ड्रॉप ब्लड लेंगे। उसके बाद से 1 ड्रॉप एंटीसीरा को ऐड करेंगे। जैसे कि ए में ए एंटीसीरा डालेंगे, बी में बी डालेंगे और डी में डी को डालेंगे। अब एप्लीकेटर स्टिक की सहायता से मिक्स करेंगे। मिक्सिंग के दौरान हमको एक बात का ध्यान होना चाहिए कि एक एप्लीकेटर स्टिक से एक ही सर्कल को मिक्स करें। अब मिक्स करने के बाद प्लेट को बैक एंड फोर्थ मोशन में 1 मिनट के लिए रोटेट करेंगे। उसके बाद से इसमें एग्लूटिनेशन को ऑब्जर्व करेंगे, यानी कि क्लम्पिंग को ऑब्जर्व करेंगे। देखिए, जैसे कि ए वाले सर्कल में एग्लूटिनेशन नहीं है, बी वाले में भी नहीं है एंड RH-D वाले में एग्लूटिनेशन है, इसलिए यह ब्लड ग्रुप कौन सा हुआ? यह ब्लड ग्रुप हुआ O और RH इसका क्या है? पॉजिटिव।